टर्बो विसल का जो लोग मोस्टली पूछ रहे होते हैं कि ये लगवानी चाहिए कि नहीं लगवानी चाहिए, तो ये हम लोग आप लोगों को ना ट्राई करके दिखाते हैं। असल सवाल लगवाने ना लगवाने का है ही नहीं। असल लोग सवाल कर रहे हैं कि भाईजान क्या इसका साउंड वाला फ़ायदा है, टर्बो की तरह साउंड आता भी है कि नहीं आता। इसका बेनिफिट नहीं है ना, वही एयर फ्लो कम हो जाता है जिसकी वजह एवरेज सारी कबाड़ हो जाती है और फ़ायदा ही नहीं है। फिर टाइट ही नहीं की थी हम लोगों ने सही, अब इसको दोबारा सही से टाइट करते हैं फिर दिखाते हैं आप लोगों को। नहीं वर्क कर रही, वर्क नहीं कर रही भाई, इसका सिलेंसर बड़ा है इसकी वजह से वर्क नहीं कर रहा है। नहीं टर्बो साउंड मेरा ख्याल अगर थोड़ी बहुत साउंड निकालती भी है ना तो वो वो स्लो उसका गाड़ी साउंड के ऊपर निकालती है, जिसके ऊपर सेंसर की आवाज़ नहीं होती, इसके ऊपर एग्जॉस्ट ना लगा हुआ। उसी वजह से इसका साउंड खराब हो। अभी एग्जॉस्ट का साउंड ज़्यादा है और टर्बो व्हीसल का साउंड हो भी तो फिर हमें नहीं सुनाई ना होने के बराबर ही है। अभी खोलो इसको, ये हमारे काम की चीज़ नहीं है। तो यार अगर साइलेंसर बड़ा है तो ये वर्क नहीं करेगा, अगर साइलेंसर छोटा है, टर्बो साइलेंसर नहीं है, टर्बो साइलेंसर नहीं है तो फिर ये काम सही करेगी, क्योंकि टर्बो साइलेंसर की अपनी आवाज़ ही बहुत ज़्यादा होती है। तो यार ये था इसका छोटा सा रिव्यू, बाकी मिलते हैं।